हरी मिर्चें। सालन तैयार हो चुका है। अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ थोड़ा सा गरम मसाला। ये हमारा सालन तैयार हो चुका है बन के। कोफ्ते देख सकते हैं आप कितने मज़ेदार लग रहे हैं। आप देखें ये कितने अच्छे बने हैं, झटपट तैयार हो गए हमारे। 5 से 10 मिनट में तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारा सालन बन चुका है। अब हम इसको बंद कर